मीठे के अलावा अगर मैं बात करूँ तो कफ वालों को और किन किन चीज़ों से परहेज करना चाहिए? कोई ज़्यादा नहीं, गोलगप्पा, टिक्की, भल्ला, समोसा ये चीज़ें साइड कर देनी चाहिए, नहीं खानी चाहिए। और अगर खाएंगे तो इनके साथ कोशिश करें कि वो चटनी वटनी जो है वो ना खाएं, सॉस वगैरह ना खाएं, तो उससे भी थोड़ा बचाव रहता है। लेकिन तली हुई फ्राइड चीज़ें जो हैं, जब कफ का सीज़न चल रहा हो तो थोड़ी कम लेनी चाहिए। लेकिन अगर खाने का शौक़ भी है तो चटनी जो है उसके साथ जो सॉस मिलता है वो अगर ना ही लो तो बेहतर है।